तो भाई फाइनली आज हमारा आईफोन का लाइटनिंग टू हेडफोन जैक 3.5 mm जैक आ गया है। तो काफ़ी टाइम से इसकी ज़रूरत थी मुझे और फाइनली आज हमने इसे अमेज़ोन से परचेज़ कर लिया है। जो कुछ ऐसा होता है ये है। तो ये है छोटा सा छुटकू सा, और इसका पहला बेनिफिट ये है कि हम अब कोई भी हेडफोन अपने आईफोन से कनेक्ट कर सकते हैं। और दूसरा, बोया का माइक भी हम यूज़ कर सकते हैं अपने आईफोन में। इसकी मदद से यहाँ से ये कनेक्ट हो जाएगा बोया माइक से। और ये हमें पड़ा अमेज़ोन से 900 रुपीज़ का, और ये एप्पल का ओरिजिनल प्रोडक्ट है। तो भाई बाकी इसको यूज़ करते हैं और देखते हैं इसके कैसा रहता है हमारा एक्सपीरियंस।